भक्तों जय माता दी। महाकाली धाम से हम पुजारी वीरेंद्र भैया जी स्वागत करते हैं अपने महाकाली धाम में। भक्तों कैसे हैं आप लोग सब, और कामना यही करते हैं आप जहां भी रहें खुशहाल रहें, स्वस्थ रहें और भगवान शिव की कृपा आप लोगों के ऊपर बनी रहे। भक्तों चेकिंग करवाने के लिए, साधना करने के लिए हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। सिर्फ व्हाट्सएप में मैसेज ही करें, आप जो है फ़ोन मत करें। व्हाट्सएप में आप मैसेज करेंगे, हम आपको व्हाट्सएप के माध्यम से जवाब दे पाएंगे। और भक्तों जो साधना सिद्धि लोग कर रहे हैं बिल्कुल करें अपना, और गुरु बना के करें। गुरु बना के करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी, नहीं तो आप बहुत लोग जो है तो 10-10, 20-20 साल से कर रहे हैं, उनको कुछ प्राप्त नहीं हुआ। भक्तों कुछ भक्तों के हमारे सवाल थे कि महाराज जी रात में धम धम की आवाज़ आना, घर का मुख्य द्वार खटखटाना, बर्तन आपस में बजना और आपका नाम लेके बुलाना, ये किस शक्ति के संकेत है और क्या कारण है? तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि यह क्या कारण है, किस शक्ति के अगर ये चीज़ें हैं आपके घर में तो कौन हो सकता है, कौन नहीं हो सकता है। भक्तों हर जगह दो, पूरे ब्रह्मांड में दो प्रकार की शक्ति मौजूद है, एक पॉजिटिविटी है, एक निगेटिविटी है। एक भगवान की ऊर्जा है, एक शैतान की ऊर्जा है। भगवान की ऊर्जा जहाँ पे होती है वहाँ पे अच्छी चीज़ें रहती है। अगर आपके घर में आपके कुल देवी कुल देवता पितृ अगर खुश हैं, उनका प्रभाव है आपके घर में, तो आपके घर में कभी भी ऐसी घटनाएं नहीं हो सकती है, नहीं होती, लोगों के यहाँ नहीं होती। अगर नकारात्मक ऊर्जा होती है घर पे, अगर इनका प्रभाव घर में नहीं होता तो घर में चीज़ें होती हैं, और अगर इनका प्रभाव होता मतलब इनकी कृपा होती है आपके ऊपर, तो ऐसी चीज़ें आपके साथ में कभी भी जीवन में नहीं हो सकती। और एक चीज़ और है कि जब ऐसी आवाज़ें आपके घर में आ रही हैं कि जैसे धम धम की आवाज़, छत में कोई चल रहा है, अगर जिन वगैरह होते हैं और खबीस होता है, जब वो चलते हैं तो छतों में आवाज़ आती है, उसमें कोई भी डाउट नहीं है, ऐसी चीज़ें होती ऐसी चीज़ें होती हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। जब निगेटिविटी हो गई, नकारात्मक ऊर्जा आपके घर पे है, छतों में चल रही, तो आपको सुनाई देगी। यह निगेटिविटी का कारण है, और आप समझ लीजिए कि हमारे घर में निगेटिविटी है, नकारात्मक ऊर्जा, भूत प्रेत हैं। और जिस घर में भूत प्रेत होंगे बीमारी भी लगातार बनी ही रहेगी, बीमारी से कभी छुटकारा नहीं मिलेगा, कुछ ना कुछ बीमारी बनी रहेगी, सवारी आएगी लोगों के ऊपर दिक्कत होगी, परेशानी उत्पन्न होगी। तीसरा, घर का मुख्य द्वार खटखटाना। घर का मुख्य द्वार खटखटाता कब है? जब आपके घर में कोई निगेटिविटी, नकारात्मक ऊर्जा है, तो आपका घर का मुख्य द्वार खटखटाएगा ही खटखटाएगा। और आपके कुल देवी कुल देवता जब आपकी रक्षा नहीं करते हैं, तो घर का मुख्य द्वार भूत प्रेत वगैरह सभी जो पिशाच योनि के जो है तो राक्षस हैं, वो सब नकारात्मक ऊर्जा होती है, तो लोग जो है तो घर का मुख्य द्वार खटखटाते हैं। तीसरा जो है कि आपका जो है तो बर्तन बजना, आपस में बर्तन भी बजते हैं जब घर में नकारात्मक ऊर्जा होती है। पॉजिटिविटी के संकेत नहीं है, आपका नाम लेके भी शक्तियाँ आपको बुला सकती है, आप समझेंगे कि कौन बुला रहा है, आप जब देखेंगे कहीं कुछ नहीं। ये नकारात्मक ऊर्जा घर में होती है, नकारात्मक ऊर्जा रहती है तब ये चीज़ें जाके होती है। नकारात्मक ऊर्जा जब नहीं होती है तो घर में ये चीज़ नहीं होती। नकारात्मक ऊर्जा के ही कारण ये सब चीज़ें होती है। अगर आपके भी घर में ऐसा है तो मान के चलिए कि घर को आपको बंधन करवाने की ज़रूरत है। घर बंधन जब हो जाता है तभी सब चीज़ें होती है, घर बंधन नहीं होता है तो ये चीज़ें नहीं होती है, ये मान के चलिए। इसीलिए जो है अगर आपको भी ऐसा लग रहा है कि हमारे घर में ये चीज़ें होती हैं, किसी भी व्यक्ति को सुनाई देती है, तो उसका जो है इलाज करवाने की आवश्यकता है, और अपने घर का बंधन आप करवाएंगे तो ये चीज़ें सब खत्म हो जाएंगी, और जो है तो आपको बिल्कुल रिलीफ महसूस होगा, और आपके घर में ऐसी चीज़ें कभी नहीं होंगी। आप अपने कुल देवी कुल देवता पितरों को पूजिए और अपने ईष्ट का मंत्र जप करिए। अगर आप घर में कोई अगर जापक एक व्यक्ति भी है, गेरा माला का भी जप करता है, तो आपके घर में निगेटिविटी नहीं हो सकती। अगर जापक नहीं है तो आपके घर में निगेटिविटी होगी। तो भक्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं। चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और एक चीज़ और बता दें भक्तों की, जो लोग बार बार फ़ोन लगा रहे हैं कृपया न लगाएं, और हम हमको अधिक से अधिक सपोर्ट करें। जो भी आपको जानकारी चाहिए हम आपको जानकारी बिल्कुल देंगे, पक्की जानकारी देंगे। भक्तों जय माता।